हेलो गाइज, वेलकम बैक टू वीडियो एंड चैनल। गाइज सिंपली गाइज आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ यदि आपके एमआई डिवाइस कोई सा भी ए टू जेड एक्स वाई जेड कोई सा भी आपका एमआई का डिवाइस है, यदि उसकी वॉल्यूम है गाइज वो कम हो चुकी है अपने आप ही। आप जैसे कोई वीडियो चलाते हैं या फिर रील्स देखते हैं या फिर यूट्यूब पर कोई आप अपनी मनपसंद मूवी देखते हैं तो आपको ऐसा लगता है कि हमारी जो फ़ोन है उसकी आवाज़ कम हो गई है, या तो स्पीकर ख़राब हो चुका है या स्पीकर पे गंदगी आ चुकी है गाइज। तो आज इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके दिखाने वाला हूँ गाइस। ठीक, तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, साथ साथ जो घंटी रहती है इसे ऑल पे सेट कर दो गाइस। तो चलिए आपको बताते हैं ये आपको प्रॉब्लम कैसे सॉल्व हो सकती है। सिंपली आपको सबसे पहले करना है कि अपने डिवाइस को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। ठीक है, जैसे रीस्टार्ट का ऑप्शन आता है इसको आपको एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। ठीक है, रीबूट या रीस्टार्ट एक ही ऑप्शन होता है, उससे आप कर लेंगे। ठीक है, उसके बाद आप चेक करेंगे आप अपने फ़ोन की आवाज़ को। यदि अभी भी आपकी फ़ोन की आवाज़ ठीक नहीं हुई है तो एक काम करिए, आप लीजिए एक ईयरफोन को आप कनेक्ट कीजिए, फिर से निकाल लीजिए। यदि आपकी अभी भी आवाज़ ठीक नहीं हुई है तो आपका जो फाइनल बचता है एक और मैं आपको ट्रिक बताता हूँ, उससे आपकी डेफिनेटली कंफर्म 110% आपकी ठीक हो जाएगी। वो कैसे करेंगे गाइस? यदि आप सेटिंग के ऑप्शन में जाएंगे, ठीक है, यहाँ आपको सर्च करना है ऐप्स। क्या सर्च करना है? ऐप्स। देखिए ये आप सर्च कर लिया तो गाइज आपकी एमआई के डिवाइस में इस तरीके से निकल के आ जाते हैं। ठीक है, सिंपली यहाँ आपको ऐप्स पर क्लिक करना है। जैसे आप ऐप्स पर क्लिक करें तो यहाँ आपको देखिए सिस्टम ऐप सेटिंग, नीचे का आपको मैनेज ऐप्स का ऑप्शन आपको दिख जाता है। यहाँ सिंपली आप क्लिक कर देंगे। जैसे आप इस क्लिक करें तो यहाँ आपको स्क्रॉल डाउन नहीं करना, आपको ढूंढने में काफ़ी टाइम लगेगा। यहाँ आपको फिर से सर्च बार में जाना है, यहाँ आपको सर्च करना है सिस्टम। जैसे आप SY लिखिए तो आपका सिस्टम लॉन्चर निकल के आ जाता है। ठीक है गाइज, बस आपको करना यही है कि आपको इसको क्लियर डाटा कर देना है। जैसे आप क्लियर ऑल डाटा कर देंगे तो ये आपका जो सिस्टम है बिल्कुल रीसेट कर देगा, यानी कि आपका जो फ़ोन का जितना ही मटेरियल है, जितना भी बग है, जितना भी वायरस है, कुछ भी है वॉल्यूम से रिलेटेड, कोई सी भी अदर प्रॉब्लम भी हो वो भी इसमें ठीक हो जाती है। आप बैक जाएंगे, जैसे ही आप बैक जाते तो आपकी जो होम स्क्रीन बिल्कुल नई हो जाती है। देखिए अपने आप ही सर्चिंग होने लग जाती है। ये आपका सिस्टम ये कर देता है, ये आपके सिस्टम को रीबूट कर देता है, यानी कि ये फ़ोन को आप बिल्कुल नया तरीके से स्टार्ट कर देता है। देखिए ये मेरे फ़ोन को बिल्कुल नया कर दिया इसने। चिंता मत करिएगा, इसमें आपको कुछ भी डिलीट नहीं होगा। आप ये सोच रहे कि मेरी ये चीज़ डिलीट हो जाएगी, ऐसा कुछ नहीं होगा। आपका फ़ोन सिर्फ नए सिरे से स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, आप चेक करिए कि आपकी जो वॉल्यूम की समस्या है वो ख़त्म हुई है या नहीं हुई है। ठीक है, अगर होगी तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो और एक प्यारा सा कमेंट कर दो। अभी तक आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से, आप कर कह रहे हो, जल्दी से आके चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो, क्योंकि आपके लिए ऐसी वीडियो मस्त सी हमेशा बनाता रहूँगा। तो गाइस मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।